अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मतीन साहब कैसे हैं आप, कैसी तबीयत है? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं, सब खैरियत है? सर आपकी यूट्यूब के ऊपर काफ़ी वीडियो जो है वो बिज़नेस के हवाले से है। मेरा आज आपसे ये सवाल है कि नौजवान यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अपना डिग्रीज हासिल कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद उनको जो है ना जॉब नहीं मिलती। जी फिर वो क्या करते हैं, जब वो डिसहार्ट हो जाते हैं, उनको जॉब नहीं मिलती, तो वो खुदकशी करना शुरू कर देते हैं। अभी हालिया ही पिछले ही एक दो दिन के अंदर मुल्तान में एक लड़का था, उसने एमबीबीएस किया, उसको लेकिन अपना जॉब नहीं मिली, उसने खुदकशी कर ली। जी अच्छा, जो लोग डिग्री हासिल कर लेते हैं, अगर वो बिजनेस करना चाहें तो आप उनके बारे में क्या हमें हदायत फ्राहम कर सकते हैं? जी फैज़ भाई, ऐसा है कि कोई भी यूनिवर्सिटी पाकिस्तान में ऐसी नहीं है जो आपको प्रैक्टिकली किसी बिजनेस के बारे में आपको नॉलेज दे। और इसी वजह से आजकल जो नौजवान हैं वो पढ़ने के बाद, डिग्री हासिल करने के बावजूद, वो नौजवान जो हैं वो बेरोज़गार हैं। आजकल जो माशरे के अंदर अभी बढ़ती हुई जो बेरोज़गारी है, उसकी एक वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि नौजवान के पास डिग्री है और उसका माइंडसेट बिज़नेस वाला नहीं है। वो बिज़नेस करना ही नहीं चाहता, क्योंकि उसको सिर्फ़ और सिर्फ ट्रेंड ही इस हिसाब से किया गया है कि उसने सिर्फ नौकरी करनी है, मुलाज़मत करनी है। जॉब वाला जो सिलसिला है वो दिमाग से निकलता ही नहीं है कि वो बिज़नेस की तरफ जाए। दूसरी चीज़ ये है कि ज़ाहिर सी बात है कि अगर कोई बंदा बिज़नेस करेगा तो बिज़नेस वाला बंदा मजबूत असाब वाला होना चाहिए। उसके अंदर रिस्क है, उसके अंदर परेशानियां हैं, सारा कुछ टेंशन है। आप मिसाल इसकी ये भी ले लें कि अगर एक कंपनी बनती है तो उसका ओनर जो है वो उसकी हर दुख तकलीफ उसको पता है, वो उसको फेस करता है। और एक जो वर्कर है वहाँ काम करने वाला, वो सिर्फ और सिर्फ तनख्वाह लेता है और अपनी तनख्वाह के हिसाब से काम करके चला जाता है। तो वो लोग जो नौजवान आज का है वो इसमें थोड़ी सी आसानी समझते हैं कि हमें इससे कोई लेना देना नहीं, कोई कंपनी चलती है चले ना चले, हमें तनख्वाह मिल रही है और हमारा घर चल रहा है। एक ये माइंड सेट जब तक ये क्लियर नहीं होगा उस वक्त तक ये लोग बिजनेस की तरफ नहीं आएंगे। एक वजह तो ये है जी। दूसरी वजह, जो लोग बिजनेस की तरफ नहीं आते खासतौर पर हमारे नौजवान डिग्री लेने के बाद, उसकी मेन वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि उन्होंने जैसा पढ़ा होता है उनको वैसा काम मिलता नहीं है। चाहे वो जॉब में हो, चाहे वो अपना कोई बिजनेस करना चाहें, तो उनको ये लगता है कि बिजनेस मैंने ये नहीं करना, ये बिजनेस छोटा है, ये बिजनेस फलां है। हालांकि बिजनेस बिजनेस होता है, कोई छोटा बड़ा नहीं होता। बड़ा छोटा अगर कोई चीज होती है तो वो बंदे की सोच होती है। अगर बंदे की सोच हो तो एक छोटे बिजनेस को वो बड़े ऊपर के लेवल तक ले जा सकता है। और अगर सोच बड़ी नहीं है तो चाहे बड़ा भी बिजनेस को शुरू कर ले तो उसको नीचे ले आएगा। तो इसलिए एक हमारे नौजवान में ये भी बात पाई जाती है कि वो बिजनेस की तरफ आना नहीं चाहता, और दूसरा ये है कि वो बिजनेस को उस लेवल के उसकी पसंद का नहीं है, इसलिए वो उसको करना नहीं चाहता। अभी मुल्तान के अंदर एक डॉक्टर साहब हैं, नौजवान, डिग्री ली है, सारा कुछ है, उसको जॉब नहीं मिली तो उसकी वजह से उसने खुदकुशी कर ली है। और उसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है कि उसने वहां पर ये लिखा है कि जी अपने घर वालों को, जी मेरा किसी के ऊपर कुछ नहीं है, मैं अपने होशो हवास के साथ ये कर रहा हूँ और सिर्फ इसलिए कर रहा हूँ कि मुझे नौकरी नहीं मिली। तो इसलिए ये सारी सूरत हाल के बाद मैं फैसल ये बात अपने नौजवानों को अक्सर वीडियोस में ये कहता रहता हूँ कि आप बिजनेस की तरफ आएँ। आप अगर मजहबी पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखें तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये फरमान है और हर बंदा जानता है कि बिजनेस के अंदर 9% 99% जो है वो बरकत है, और रोज मुलाजमत के अंदर सिर्फ 1%। ठीक। और आप दूसरे अगर देखें, हमारे जो लोग कहते हैं कि मुलाजमत जो बंदा करता है उससे सिर्फ और सिर्फ उसका एक घर चलता है, बिल्कुल, और वो भी तंगी के साथ ऐसे ही। जबकि बिजनेस करने वाले बंदे के साथ बिजनेस वो अकेला उसका घर नहीं चलता, साथ उसके सैकड़ों लोगों का घर भी चल रहा होता है। आजकल हमें देखने की जरूरत ये है कि आप कर क्या सकते हैं। हमारा नौजवान जब यूनिवर्सिटी से डिग्री लेने के बाद बाहर आता है, बाहर का माहौल यकसर अलग है, जो यूनिवर्सिटी में तालीम दी जाती है वो अलग है। चाहे वो किसी बिजनेस के मुतल्लिक ही पढ़े, MBA कर लें, बिजनेस के मुतल्लिक होता है सारा कुछ, लेकिन जब वो यूनिवर्सिटी से निकल कर बाहर मुआशरे में आते हैं, वहां पर बिजनेस के अपने ही उसूल कानून हैं
जो तजर्बे के साथ ही उनको आएंगे, प्रैक्टिकली करने के बाद आएंगे, उससे पहले उनको कुछ समझ नहीं आएगा। यानी आप सर ये कहना चाहते हैं कि जो वो थ्योरी करके आते हैं, थ्योरी पढ़ के आते हैं, उसका और आके मुआशरे के अंदर जो प्रैक्टिकल है उसका जमीन आसमान का फर्क है। बिल्कुल यानी ऐसे ही। थ्योरी कुछ होती है, प्रैक्टिकल कुछ और होता है। ऐसे ही। जी आगे बताएं सर। तो इसलिए हमारे नौजवान को चाहिए कि जी। वो जब अपना पढ़ रहे हैं, पढ़ने के बाद अपना साथ साथ माइंड ये बनाएं कि हमने बिजनेस करना है। जी वो किसी भी बिजनेस की तरफ जा सकते हैं, लेकिन मैं आज जो इस वीडियो के तवज्जुह से हमारे जो नौजवान हैं उनको ये रिकमेंड करूंगा जी। कि वो डेयरी फार्मिंग बिजनेस की तरफ आएं। इस बिजनेस का आजकल स्कोप है, ट्रेंडिंग ये बिजनेस है और इस बिजनेस का बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर प्रॉफिट है। ये अलग बात है कि ये थोड़ा सा महंगा है। जी। तो दोस्तों इसलिए कहने का मकसद खुलासा ये है कि आप पहले माइंडसेट बनाएं। जी माइंडसेट बन जाएगा, उसके बाद फिर आपको जो भी पसंद है, जरूरी नहीं है कि आप डेयरी के अंदर ही आए, किसी भी बिजनेस में जा सकते हैं। और अगर आप डेयरी के अंदर आना चाहते हैं तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, बहुत आसानी के साथ शुरू कर सकते हैं। इसके अंदर कंपटीशन बिल्कुल नहीं है। बाकी जितने भी बिजनेस करेंगे आपके अंदर बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिलेगा। जी जी आपको टफ टाइम मिलेगा सामने से। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। तो इसलिए अगर हमारे नौजवान जो हैं वो किस्सा मुख्तसर सारी बात को वाइंड अप करते हैं कि अगर नौजवान यूनिवर्सिटी से निकलने के बाद अपना माइंडसेट बनाने बिजनेस करने का, तो वो नौजवान भी खुशहाल होगा और उसके साथ सैकड़ों लोगों का भी रोजगार चलना शुरू हो जाएगा। बस काम जो है वो सिर्फ और सिर्फ कि हिम्मत करें और अपने काम को स्टार्ट करें। जी बड़ी मेहरबानी आफिर साहब, अल्लाह पाक आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, आपकी हदायत के ऊपर अमल करके नौजवान जो है इस टफ टाइम में भी जो है वो रोज़गार खुद भी और दूसरे लोगों को भी मुहैया कर सकता है।